हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की वीडियो में बताने वाला हूँ कि साउंड इफ़ेक्ट कहाँ से डाउनलोड करें। दोस्तों, साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड करने के लिए हमें जाना पड़ेगा गूगल पे। यहाँ पे टाइप कर देना है साउंड इफ़ेक्ट, सर्च कर देना है। जैसे आप लोग सर्च करेंगे ऊपर ऑप्शन में लिख के आ जाएगा रॉयल्टी फ्री साउंड इफ़ेक्ट फाइल डाउनलोड, उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों पेज ओपन होगा, बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, आपको कोई भी साउंड चुन लेना है। यहाँ पे दोस्तों हर प्रकार के साउंड अवेलेबल है, आपको जैसा भी साउंड लेना हो ले सकते हैं। फनी साउंड है, किड्स है साउंड, गन है, नेचुरल है, हॉरर है, सभी प्रकार के अवेलेबल है यहाँ पे साउंड। तो सबसे पहले मैं फनी वाले पे सेलेक्ट करता हूँ। गन्स का लेना है, गन्स का ले सकते हैं। दोस्तों, डाउनलोड करने के लिए डाउनलोड पे क्लिक करना है। डाउनलोड अगेन पर क्लिक करना है। देख सकते हैं मेरा डाउनलोड हो चुका है। ओपन करते हैं। डाउनलोड हो चुका है। डाउनलोड करके अपने वीडियो में ऐड करके रोमांचक वीडियो बना सकते हैं। तो आशा करता हूँ आज की वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी आप लोगों को। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब कीजिए। ऐसी वीडियो और देखने के लिए धन्यवाद।